सो यू सब गाइस, कैसे हो आप सब? आप सब ठीक होंगे। तो भाई आज तो भाई मैंने यहाँ पे देखा आज फ्री फायर में, रुक जा भाई पहले वॉल्यूम मद्दा कर ले रहे। हाँ बस भाई, जैसे ही मैंने फ्री फायर में देखा यहाँ पे भाई ये न्यू लोन वुल्फ आया है, देख रहे हो भाई, लोन वुल्फ हेडशॉट, ये देख सकते हो क्या है लोन वुल्फ हेडशॉट। तो भाई ये वाला मैं आपको देखते हैं कैसा है। तो भाई आपको एक चीज़ और दिखाऊं, इवेंट्स में जाके नारुतो चैप्टर 2 30 जुलाई को आ रहा है। ये देखो भाई, नारुतो चैप्टर 2 30 जुलाई को आ रहा है यार, वाह यार, नारुतो चैप्टर 2 30 जुलाई को आएगा। तो भाई ये न्यू लोन वुल्फ हेडशॉट आया है, तो बिना किसी देरी के इसको कर देते हैं स्टार्ट। भाई अगर ये किसी के पास स्टार वाला ही मोड है तो कमेंट में बताना भाई यार, कमेंट करा करो। हो गया भाई, स्टार्ट तो हो गया। हेडशॉट वाला है तो ओनली हेडशॉट का नहीं लेंगे, AC-80 और डेजर्ट ईगल ले लिए। प्रो बनने हैं। अच्छा सही है भाई। भाई डायरेक्ट रेस करने हैं, मजा आता है। प्रो बनने हैं ऐसे मारेंगे भाई इसको, ऐसे मारने में ज़्यादा मजा आता है। बंटक भाई ये लोन वुल्फ हेडशॉट 2 बार आ चुका है यार, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। एक बार आ चुका है और एक बार ये। भाई हमारा टीममेट मर चुका है। चलो भाई, बुड पी कर होती तो कुछ मजा ही बात अलग होती। निकलो भाई यार आप, भाई इसको भी खत्म कर दिया। चलो भाई, चलो भाई M500 और AWM ले ली यार, करण नाम के बंदे। एक को हमने मार दिया भाई साहब। इमोट शॉट रुक जा भाई, रिलोड कर दे। इमोट शॉट मारेंगे। चलो भाई, चलो भाई, चलो भाई, थोड़ा रुकना भाई यार, थोड़ी सी आवाज़ आ रही है भाई, घर में मेहमान आए हैं। अरे रुक जा, इसको M500 के झटके दिखा देते हैं। M500 के झटके दिखा देते हैं। भाई M500 से बढ़िया खाली भी तो बातें नहीं है यार, पर घलिया यार। भाई चलो, UMP और स्कार आ चुके हैं। UMP और स्कार आ चुकी है। चलो भाई, रुकना भाई, मैं जरा थोड़ा सा रुक जाओ भाई यार आप लोग, बस। हाँ भाई आ जाओ।
कौन है भाई? मैं काम कर रहा था थोड़ा सा। यूएमपी और स्कार के झटके आएंगे यार। अरे वो स्कार से नहीं मार पा रहा, मुझे लेके मारेंगे, ऐसे नहीं है यार। याला राउंड भाई अपन ने भैया निकाल लिया। एक और राउंड खेलेंगे अपन लोन वुल्फ हेडशॉट का, एक और राउंड। इसको अनलॉक करना है यार मेरे को इवेंट्स में भाई। ये आ रहा है यार नारुतो चैप्टर 2। नारुतो Head there. ओ राय स्टार की जगह राइटर यू। अच्छा ये हमारा ही टीममेट है। ओ M500 ले लिए भाई इसमें। M500 के भी जल पे दिखाना है भाई। इसमें जाने मेरा स्कोप अपने आप ही खुल जाता है यार। वो हमारी टीम में शुरू कर दिया दूर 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 रह के। रुक जा भाई, उसको डायरेक्ट ही मार के आना। एक गोली चल जा कुछ भी। ओ बच गया। अबे अबे आई यार। मेरा टीममेट बहुत बेकार है, फिर भी भाई मैंने ही खत्म करा यार। भाई डैमेज भी देख लो यार, 411 भाई। फिर वो कैसे आएंगे यार? नहीं नहीं भाई, दोनों का एक से ही डैमेज है। तो भाई इसने मेरे को पैक करके बहुत गलती कर दी भाई। इसको क्या है यार? मैं गया। अबे यार भाई यार मेडी करना जान खुले में मेडी कर रहा है यार। मेरे पीछे पड़ गया यार ये तो। मूवमेंट दिखा के ही मारना पड़ेगा, ऐसे तो नहीं मार पाऊंगा मैं। क्या गया भाई यार, बच गया यार, मार दिया, कुछ पता ही नहीं चला। वुड पीकर आ गया भाई यार। नहीं यार एसकेएस तो आ गई और डेजर्ट आ गई यार। लेता कौन सा है जो देखना है यार? ये इमोड, ये जो तू दिखा रहा है ना, ये निकाल निकाल के छोड़ दिया अपन। ले ले हाँ नहीं तो मैक 10 के जल भी आएंगे भाई, 1 के 40 के ना। पड़ सकता है भाई। मैक 10 और 1 के 40 का चलती है यार अपने हाथों से, पर भाई 1 के 47 इतनी नहीं चल पाती जितनी मैक 10 चला लेता हूँ मैं अच्छी। भैया तेरी बच गया, अब नहीं बचेगा। छोड़ दूंगा भाई, अब मेरी चांस आ जाए भाई यार।
फिर देखना यार, डेजर्ट ईगल के झटके आएंगे यार। फिर आ गई, अब आएंगे ना भाई डेजर्ट ईगल के मजे। और एसकेएस भी ले लेना, एसकेएस भी ले लिया भाई। इससे मैं बहुत तगड़ा खेल लेता हूँ। एसकेएस, वुडपीकर, एसवीडी और SE80 और डेजर्ट ईगल हमारी। भाई मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं इससे बहुत अच्छा खेल लेता हूँ। तो भाई इस वीडियो के लिए बस इतना ही। तो भाई अगर अभी आपको वीडियो पहले तो भाई नारुतो चैप्टर 2 आएगा और 30 जुलाई को न्यूज़ में जाके आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे आ गया नारुतो चैप्टर 2 की सारी डिटेल्स दी गई हैं, तो वहाँ पे आप देख लेना फ्री फायर की न्यूज़ में। तो भाई अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। तो हमारे भाई क्रिस का चैनल है। तो थैंक यू सो मच भाई एंड टेक केयर।